I'm perfectly all right. Going well. The day was also awesome. You tell. Very nice if you did. That's all what we can expect. No problem. I know that it was difficult, but when we start reading them, obviously it will be our cup. You can say it will be something that we will be able to memorize it, or somewhere it is there in the passage or anywhere we are able to recognize the meaning of that. So that's why it was being taught to you. Obviously, that will be difficult. That can't be easy. Any new thing which will be introduced will always be difficult. On the first day, never ever anything seems to be easy. Don't you think? But it's our duty, moral duty, that to learn everything, something new every day. Because we know that learning is a lifelong process that starts from the cradle and ends till death. इसका क्या मतलब है? Learning is a lifelong process. It starts from cradle and ends till death. Why, Divya, you are attending class after so many days? Don't know the meaning of this. Why? Okay, let others try. Okay. Am fine, Ritika. I am asking you one question, that what is the meaning of the word learning is a continuous process. It starts from cradle and ends till death. Yes, very intelligent student of my class, Shivam, said the right answer. Sumanpreet has also said the right. I do understand it's difficult to manage. हम ये कहते हैं लर्निंग इज अ कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, मतलब लर्निंग ऐसी है जो कॉन्टिन्यूस चलती रहती है. कॉन्टिन्यूस मीन्स समथिंग जो स्टार्टिंग से लेके एंड तक चलती रहती है ना. मतलब कॉन्टिन्यूस यू अंडरस्टैंड, जो चल रहा है. हम कहते हैं क्रेडल. क्रेडल का मतलब होता है मदर्स वॉम्ब. जब बच्चा माँ के पेट में होता है तब से वो लर्न करना सीखता है, और जब तक उसकी मौत नहीं होती है वो तब तक इंसान लर्न करता रहता है. So that is why it is said that learning is a continuous process. It starts from cradle and ends till death. Is it understood now? Yes, lifelong सीखते रहते हैं हम. Thank you.
Okay. So we have learned some of the words also tomorrow, yesterday, and that was the new words. No, ma'am has not gone anywhere. Just wait for a while. I'm just finding out the PPT. That's all. Ma'am has came. Chalo, we are having a new topic in your you can say syllabus, and the topic is sequence of a sentence and a paragraph. You need to understand this very well. So what is it exactly? One of the questions set in the objective test in English relates to the sequence of the sentences. A student is required to rearrange the parts of a sentences into the meaningful paragraph. मतलब क्या होता है कि आपके पास एक जैसे jumbled words होते हैं, ऐसे jumbled आ जाता है, and you need to give them a sequence. Order देना is the sequence of the paragraph. In fact, there are no hard and fast rules for this kind of a test. इसमें कोई hard and fast rules नहीं है. बस हमें पता है कि sentence का structure क्या होता है. कौन से सर ने टेस्ट लिया था? रवि सर ने इंग्लिश का टेस्ट लिया था. Very nice. Okay. So, इसमें क्या है? Only sound knowledge of the English language and constant practice may enable a student. Let us learn it. What is jumbled sentences now, please? उसमें क्या है? कहते हैं कि इसके लिए कोई hard and fast rule नहीं है. जैसे हमने sentence structure सीखा, मैंने class में सिखाया है. Let me know what is sentence structure. बताओ sentence structure क्या होता है?
यस, सब्जेक्ट प्लस वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। तो हमने वही चीज दिमाग में रखनी है जब हमने जंबल्ड वर्ड को सीक्वेंस देना है, ठीक है। ओनली साउंड नॉलेज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉन्स्टेंट प्रैक्टिस मे इनेबल अ स्टूडेंट टू ग्रास्प द मीनिंग ऑफ अ रीअरेंज सेंटेंसेस और रिकंस्ट्रक्टेड पैराग्राफ। दिस सेक्शन ऑफ द बुक इन योर हैंड इक्विप्स द स्टूडेंट्स विद द एसेंशियल ऑफ दीज काइंड्स। सो आपको सीक्वेंस ऑफ सेंटेंस सीखना है कैसे है। इन दिस टाइप ऑफ रीअरेंज ऑफ द सिक्स सेंटेंसेस, सिक्स पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस आर गिवन। द पोजिशन ऑफ द सेंटेंस वन एंड सिक्स आर फिक्स्ड। द रेस्ट ऑफ द फोर पार्ट्स आर नंबर्ड एज पी क्यू आर एस विच आर जम्बल्ड। अ सब स्टूडेंट इज एक्सपेक्टेड टू अरेंज दीज फोर पार्ट्स इन अ मीनिंगफुल सेंटेंस एंड मार्क द करेक्ट ऑर्डर फ्रॉम द अबंग ऑल्टरनेटिव्स प्रोवाइडेड। जैसे हमने क्या कहा, इसमें उसने क्या बोला, इट इज वेल नोन दैट फर्स्ट और सिक्स सेंटेंस को उसने क्या करा, अरेंज कर दिया। इट्स अ वेल नोन फैक्ट दैट डैश इज वेरी हार्ड। इट इज वेल नोन फैक्ट दैट यंगस्टर्स इन द सिटी एंड द विलेजेस द इफेक्ट ऑफ द सिनेमा ऑन द स्कूल एंड द कॉलेज। इसको हमने क्या करना है, अब अरेंज करना है। नो डाउट हमने आंसर नीचे मैंने मेंशन कर दिया है बिकॉज इट इज आवर वर्क। सो आज हम सीख ही रहे थे, इट इज अ वेल नोन फैक्ट दैट द इफेक्ट ऑफ द सिनेमा, ये तो सीधा ही आता है ना वर्ड कोलोकेशन, द इफेक्ट किसका इफेक्ट, ऑफ द सिनेमा, ठीक है। उसके बाद द इफेक्ट ऑफ द सिनेमा on the school and the college going youngsters in the city and villages is very bad. Ab sentence samajh aaya aapko first wala? Is it clear with the first one? How you have to arrange it? Yes, please, there are 55 students in the group. Just tell me, are you able to arrange it? Are you able to get it? How you have to do it? Ab I aur first aur sixth jo tha, wo kya tha? Usko humne fix kar diya tha. Matlab, jab aapko task diya tha, tabhi fix kiya hua tha. And rest P, Q, R, S ko aapko arrange karna tha, jisme ki aapka sequence bana Q, R, S, P. अगर वो क्यू आर एस पी बना तो ऑब्वियसली जो बी वाला ऑप्शन था दैट वुड बी द करेक्ट आंसर। अरेंज करना था, आई लेट यू नो हाउ टू अरेंज इट एंड आई डिड इट फॉर यू बिकॉज टुडे वी आर जस्ट अंडर द प्रैक्टिस, वी आर जस्ट सॉल्विंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम, सो दैट इज व्हाई एवरीथिंग इज मेंशन्ड। बट फ्रॉम द नेक्स्ट टाइम इट्स जस्ट विल बी अ सॉर्ट ऑफ अ यू कैन से प्रॉब्लम फॉर यू टू सॉल्व इट। हाँ जी, फर्स्ट को देख के ही करना है। इट इज वेल नोन दैट, क्या वेल नोन है, इफेक्ट ऑफ द सिनेमा, सिनेमा का असर स्कूल और कॉलेज जाते बच्चों के ऊपर बहुत ज्यादा है, चाहे वो शहर हो चाहे वो विलेज हो। क्लियर हुआ? If it is clear, say yes. If it is not clear, say repeat. Okay, now we are having the next query with us. Please see to it. S1 and S6 are
हाँ जी, जो आपका फर्स्ट एग्जाम है दैट विल बी ऑफ 100 मार्क्स एंड यू विल बी हैविंग 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस एंड इन दोस टाइप ऑफ क्वेश्चन देयर विल बी वन टाइप ऑफ अ क्वेश्चन लाइक दिस आल्सो दैट इज रीअरेंजिंग ऑफ द सेंटेंसेस. ओके, बट हाउ डज अ न्यू वर्ड गेट इन टू द डिक्शनरी? ही सॉर्ट्स देम अकॉर्डिंग टू द ग्रामेटिकल फंक्शंस एंड केयरफुली राइट्स अ डेफिनेशन. क्या है बट हाउ डज अ न्यू वर्ड गेट इन टू द डिक्शनरी? कैसे नया वर्ड डिक्शनरी में आता है? कैसे आता है? द मोमेंट अ न्यू वर्ड इज कॉइंड इट यूजुअली एंटर्स द स्पोकन लैंग्वेज. ठीक है, उसके बाद एस वाला द वर्ड देन पासेस फ्रॉम द रियलम ऑफ हियरिंग टू द रियलम ऑफ राइटिंग. पहले आप जब आपको नया वर्ड सुनता है तो आप उसको क्या करते हो? सुनते हो. फिर उसके बाद वो हेयरिंग से राइटिंग की तरफ आता है. देन फिर बताइए द डिक्शनरी मेक अ नोट ऑफ इट ऑन अ सिटेशन स्लिप. डिक्शनरी मतलब जो भी मतलब बना रहा है डिक्शनरी वो उसको क्या करता है? उसकी एक स्लिप बना के रख लेता है. देन आफ्टर दैट व्हेन अ न्यू थिंग इज बीइंग एडिटेड अ लेक्सोग्राफर कलेक्ट्स ऑल द अल्फाबेटिकली अरेंज सिटेशन स्लिप्स फॉर अ पर्टिकुलर वर्ड. ठीक है, मतलब क्या होता है कि डिक्शनरी में क्या होता है, एक सीक्वेंस में दिया होता है ना अल्फाबेटिकली ऑर्डर. आप पहले फर्स्ट सेकेंड वर्ड पहले टैली करते हो, फिर थर्ड वर्ड साथ में टैली कर लेते हो इन दिस वे. इज इट क्लियर? मेरी आवाज क्यों कट हो रही है बच्चे? आई एम जस्ट स्पीकिंग एवरीथिंग इन अ करेक्ट वे. समवेयर जब नेटवर्क इशू आपकी तरफ आता है यू स्टार्ट पीपल सेइंग दिस थिंग. Lexicographer is those who write the dictionary. They are lexicographer. कोई प्रॉब्लम नहीं है बट राइट नाउ वी आर नॉट फेसिंग एनी नेट इश्यूज. आर वी फेसिंग? सो व्हाई वी विल कैंसिल द क्लास? नो, लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन. समटाइम्स द जंबल्ड अप सेंटेंसेस आर गिवन विद द रोमन नंबर्स फॉर एग्जांपल लाइक दिस एंड यू नीड टू गिव इट अ करेक्ट सीक्वेंस. नाउ प्लीज सी, ही ट्राइड द डोर. The room was neat and clean. Then he stepped into the room. He waited for the room or two.
इट ओपन इजिली एंड ही पीक्ड इन ही ट्राइड द डोर इट ओपन इजिली एंड ही पीक्ड इन फाइन द रूम वॉज नीट एंड क्लीन देन ही स्टेप्ड इन टू द रूम एक वर्ड मैंने छोड़ दिया द रूम वॉज नीट एंड क्लीन ही वेटेड फॉर अ मिनट और अ टू देन ही स्टेप्ड इन टू द रूम क्या कहते हैं ही ट्राइड द डोर उसने ट्राइड मतलब डोर को खोलने की कोशिश की बड़े आराम से वो खुल गया उसने अंदर देखा उसके बाद क्या लगा उसको उसको लगा कि रूम जो है वो नीट एंड क्लीन है उसने एक दो मिनट वेट की बाद में क्या करा स्टेप्ड इन टू द रूम और वो रूम के अंदर चला गया नॉर्मली भी तो ऐसा ही होता है ना इट इज नॉट पीक्ड पीक मतलब झांकना अंदर है ना जैसे हम खोलते हैं डोर तो उसने अंदर ऐसे झांका तो रूम बिल्कुल साफ था उसने एक दो मिनट के लिए वेट किया उसके बाद वो रूम में अंदर एंटर कर गया सो व्हाट वी आर बेसिकली गेटिंग फ्रॉम दिस दैट वी कैन अरेंज द सेंटेंसेस द ओनली थिंग इज रिक्वायर्ड इज दैट वी शुड नो द ट्रांसलेशन ऑफ दैट हमें सेंटेंस समझ आ जाए तो हम उसको प्रॉपरली अरेंज कर सकते हैं डू यू थिंक सो ये इजी है और स्कोरिंग भी है सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम इसे करें ज्योतिका उसमें ऐसे था उसने बोला कि उसने क्या करा ही ट्राइड द डोर मतलब उसने डोर को ट्राई करा डोर खुल गया बड़े आराम से उसने झांका अंदर रूम बहुत नीट एंड क्लीन था उसने एक दो मिनट के लिए वेट किया और उसके बाद क्या था वो अंदर चला गया रूम Is it clear, Jyotika, right now? बिल्कुल अरविंद yes, that is really important. एक तो क्या बोला था उन्होंने कि आपको क्या हुआ फर्स्ट और लास्ट सेंटेंस जो है फर्स्ट और लास्ट फ्रेज जो है उसको फिक्स कर देंगे और अंदर वाले वर्ड्स को मतलब अंदर वाले जो है ऑप्शंस उनको अरेंज करने के लिए मिलेगा फिर उसने बताया सेकंड टाइप आपको ऐसे भी आ सकती है दैट वो न्यूमेरिक ऑर्डर में दिया है एंड यू नीड टू अरेंज इट नाउ वी आर गोइंग टू द थर्ड टाइप लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इट इज इन दिस टाइप ऑफ रिकंस्ट्रक्शन ऑफ अ पैराग्राफ कंप्राइजिंग 5 or 6 सेंटेंसेस इन अ जंबल्ड ऑर्डर इज गिवन टू द कैंडिडेट सो एज टू अरेंज द गिवन given form यहाँ पे कुछ मिस हुआ है जैसे आपको क्या है एक पैराग्राफ दे दिया ठीक है और आपको मतलब उस जैसे आपको क्या है 5 to 6 लाइंस दे दी और आपको क्या बोला ये ए बी सी डी ई है ध्यान से सुन लो बिकॉज आई एम नॉट हैविंग द स्लाइड ऑफ दिस राइट नाउ सो प्लीज अंडरस्टैंड द थर्ड टाइप उसमें क्या होगा आपको एक सेंटेंस है उसको मतलब यू कैन से कट करके उसको ए बी सी डी ई ऑप्शंस दे दिए और उसने बोला विच सेंटेंस शुड कम थर्ड इन द पैराग्राफ तो आपको वहां पे बताना है कि थर्ड कौन आएगा कौन सा आएगा आपने मतलब जो फर्स्ट आएगा उसके आगे 1 लिख देना है जो सेकंड नंबर पे आएगा उसके आगे 2, 3, 4, 5, 6 नंबरिंग कर देनी है तो फिर आपको बड़े आराम से पता चल जाएगा कि रादर बी वाला थर्ड पे आना है या नहीं आना है ठीक है फिर आपसे ये पूछा जा सकता है कि वो सेकंड किस पे आएगा सेकंड वाला कौन सा सेंटेंस है और फोर्थ पे कौन सा आएगा दिस इन दिस वे ऑल्सो द सीक्वेंस ऑफ सेंटेंस कैन बी आस्क्ड बाय यू इन द एग्जाम इज इट क्लियर
Okay, I'm telling you again, what is give? What is there? A one sentence is such that it is cut it into phrases. एक सेंटेंस आ उन्हों टुकड़ियां दे बेचे वांड देता, ठीक है? उधर सीक्वेंस नो शफल करके उन्हें ना दे देता A B C D E देता, इन्ना समझ आ गया? क्वेश्चन कितना ना? Are you getting? You will get a sentence. एक जो you will get, you means a sentence is cut into pieces. And after that is numbered as A, B, C, D and E, jumble करके. आपने देखना है कौन सा first पे आएगा, ठीक है? आपने उसके आगे one लगा दो, जो second पे आएगा, जैसे B वाला second पे आना है, तो आपने two लगा दिया, C वाला fourth पे आना है, तो आपने उसकी numbering कर दी. उसके बाद आपने क्या करना है? ये कर दिया, आपसे question इस तरह से पूछा जाएगा कि कौन सा sentence थर्ड प्लेस पे आएगा, तो यू विल हैव टू आंसर कि कौन सा थर्ड प्लेस पे आना है, ठीक है? देन विच सेंटेंस शुड कम इन द सेकंड, सेकंड में कौन सा आएगा, तो आपने उसको नंबर कर दिया. विच सेंटेंस शुड कम फोर्थ इन द पैराग्राफ, तो फोर्थ में कौन सा आएगा, आपने वो कर दिया. आपने ऑप्शन को टिक करना है. Is it clear? Okay. We have done different types, three types. एक में क्या है? First और last sentence fix कर दिए और बीच वाली options को आपने arrange करना है. Second में क्या है? आपको रोमन नंबर्स में दिए हुए हैं और आपको उसको अरेंज करना है. थर्ड में क्या है? आपको बताना है कि थर्ड प्लेस पे कौन सा आएगा, फोर्थ प्लेस पे कौन सा आएगा, सेकंड प्लेस पे कौन सा आएगा, एंड यू नीड टू क्लिक. दिस इज सीक्वेंस ऑफ अ सेंटेंस. ओके, now we are having the questions for you people to practice. Thank you so much, Jyotika, if it is clear to you. Let's do it. In the following question, the first and the last part of the sentence are numbered as 1 and 6. ठीक है, ये first type है. The rest of the sentence is split into 4 parts and named as this and this and this. ठीक है, और आपको इसको अरेंज करना है. इंडिया हैज बीन अ लैंड ऑफ बताओ आंसर. ऐसे नहीं इकट्ठा सीक्वेंस बताओ. अगर वो पी क्यू एस आर है तो ए ऑप्शन बताओगे. इंडिया इज अ लैंड ऑफ लर्निंग थ्रू एजेस. Not indeed in the sense that education had been universal, but in the sense that learning has always been very highly valued. And learned man has been held in the higher esteem. Yes, what should be the answer? I have finded out the answer. Now it's your turn कि आप लोगों को क्या समझ आता है. D, yes, first का है D option. Is it clear to everyone? First की जो answer है that is D. Okay, next.
रिलीजियन हैज बीन यूज्ड मुझे ऐसे लगता है रिलीजन हैज बीन यूज्ड किसके लिए टू डल द रिलीजन हैज बीन यूज्ड बोथ एज अ वेपन ऑफ आइसोलेशन एंड एज मॉर्फिया इसका मतलब पीएस टू डल द अवेयरनेस अबाउट द रियल प्रॉब्लम्स तो मेरे अकॉर्डिंग बी ऑप्शन है जो करेक्ट है नेक्स्ट इन स्पाइट ऑफ अनप्रेसिडेंटेड बूम इन द मार्केट मुझे लगता है ये इनकम्प्लीट है ये रहने देना थर्ड वन यस वी आर लीविंग द थर्ड क्वेश्चन वी आर मूविंग टू द फोर्थ क्वेश्चन नाउ प्लीज फाइंड आउट कि फोर्थ क्वेश्चन में क्या है फॉर सम पीपल पेट्रियोटिज्म Yes, please. Everyone, अपना देखा करो ये ना देखा करो सामने वाले ने क्या आंसर कर दिया मैं भी वही कर दूं. Don't do that. Because we are not cheaters. We are going to understand from here and then going to reply. बिल्कुल जी फोर्थ का आंसर है ए बिकॉज इसका मतलब क्या है इसका मतलब है फॉर सम पीपल पेट्रियोटिज्म मींस हेट्रेड फॉर अदर कंट्रीज बट दिस टाइप ऑफ पेट्रियोटिज्म इज इविल मतलब ये पाप है एंड इट शुड बी कंडेम्ड और इसको रोकना चाहिए बिकॉज टुडे मैन बिलोंग्स टू द होल वर्ल्ड क्योंकि आज जो इंसान है वो सारी वर्ल्ड को बिलोंग करता है ओके यू पीपल हैव गिवन द राइट आंसर आई वांट कि आप इसको ट्रांसलेट करके जरा लिख के दिखाओ इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस हां जी फर्स्ट फर्स्ट वाला जो है वो फर्स्ट है सिक्स्थ वाला है वो सिक्स्थ प्लेस पे है सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ प्लेस आपने असाइन करनी नाउ आई वांट कि अगर आपने इसको ए आंसर दिया है
तो आई वॉन्ट कि आप इसका मीनिंग लिखो सेंटेंस का क्या है, जैसे मैं चैट में लिख देती हूँ ना उस तरह इसका मीनिंग लिखो यार। देशभक्ति पूरे वर्ल्ड के लिए होनी चाहिए, किसी एक कंट्री के लिए नहीं। हाँ जी कहते, पर आपने मिस किया है सेंटेंस, जो सेंटेंस बनाओ, कुछ लोगों के लिए पेट्रियोटिज्म का मतलब है दूसरी कंट्रीज को हेट करना, बट ये एक पाप है और हमें इसे रोकना चाहिए, बिकॉज आज जो इंसान है वो पूरी दुनिया को बिलोंग करता है। ओके, लेट्स मूव टू द फिफ्थ वन। अ कनेक्शन हैड लॉन्ग बीन सस्पेक्टेड, ऑफ दिस कनेक्शन हैड नॉट बीन अंडरस्टूड। अ कनेक्शन हैज लॉन्ग बीन सस्पेक्टेड बिटवीन द अबंडेंस ऑफ मॉस्किटोज and the occurrence of malaria, since both were at their worst in the same regions and seasons, but the nature. But the nature of this connection has not been understood. A connection has been suspected between the abundance of mosquitoes and the occurrence of malaria. B option is the correct option. Is it? Is B option the correct option? According to me, it is. And what about others? इसका मतलब ये है कि कनेक्शन बहुत देर से इन लोगों के बीच में कनेक्शन देखा गया है, बहुत सारे मॉस्किटोज होंगे और वहां पे मलेरिया भी होगा, ठीक है। एंड सिंस बोथ वर एट देयर वर्स्ट इन द सेम, क्योंकि ये बहुत ज्यादा वर्स्ट होते हैं एक ही सीजन में और एक ही रीजन में, एरिया में, बट इनका नेचर जो है कभी आज तक समझ नहीं आए। जब गर्मी बहुत ज्यादा होती है, मॉस्किटोज बहुत ज्यादा होते हैं, तब मलेरिया बहुत ज्यादा होता है, तो वो कहते हैं कि ये देखा गया है बट अभी तक इनका कनेक्शन कभी समझ नहीं आया। इज इट क्लियर? पहले आप फिक्स तो कर लो भाई सोफिया। आई एम ऑन द फिफ्थ एंड आई विल डिस्कस जस्ट द फिफ्थ वन एंड आफ्टर दैट वी विल मूव टू द सिक्स्थ वन। सो फिफ्थ का मेरे अकॉर्डिंग है जी बी, एंड आई वांट कि अगर आपको समझ आ गया है राइट इट्स मीनिंग इन द कमेंट बॉक्स। व्हाट डज दैट डिपिक्ट्स, मतलब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट।
फिफ्थ का बी है, बी। ओके लेट्स मूव टू द सिक्स्थ वन। फिफ्थ का बी है एंड इफ यू पीपल हैव अंडरस्टूड प्लीज टाइप इट्स मीनिंग। आई वॉन्ट कि आपको जो सेंटेंस मैं करा रही हूं उसका मीनिंग भी तो समझ आए। सिक्स्थ का डी है, फिफ्थ के मीनिंग मेरे को बताया नहीं आपने, आप सिक्स पे पहुंच गए। वेरी नाइस स्टूडेंट्स। आई एम नॉट लिसनिंग कि सिक्स का क्या है, मैं अभी वहां पे आई नहीं। वाई शुड आई मेक इट क्लियर टू यू। शक, सस्पेक्टेड मीन्स शक है। लिखो फिफ्थ का मीनिंग, राइट डाउन द मीनिंग ऑफ द फिफ्थ। हाँ जब मैम ने पूछ लिया तब रिकनेक्ट हो गई क्लास। मैंने कहा है कि बहुत देर से ये शक है कि जहां पे बहुत सारे मॉस्किटोज होंगे और मतलब उसी रीजन में उसी सीजन में क्या होगा कि बट द नेचर सेंस बोथ कि ये है कि उनकी नेचर बहुत वर्स्ट होगी बट उस चीज को हम डिपिक्ट नहीं कर पाए। हाँ ये भी सही है पारुल कि मॉस्किटोस की अधिकता मतलब अबंडेंस और मलेरिया के बीच में क्या कनेक्शन है। चलो लेट्स मूव टू द सिक्स्थ वन नाउ। साइंस डज नॉट मेयरली एड न्यू टू ट्रुथ टू द ओल्ड वंस, इट ऑल्सो डिस्कवर्स न्यू टू ट्रुथ। न्यू ट्रुथ discover new truths that destroy some old truths and thereby upset the way of men's thinking and their lives. Sixth ka hai D. बिल्कुल ठीक है दीक्षा। यस सिक्स का आंसर है डी। ओके सो हैव यू अंडरस्टूड, हैव यू, कोई बात नहीं अगर रिकनेक्ट हो रहा है तो प्लीज एक बार अंडरस्टैंड कर लेना, नहीं तो लेक्चर को दोबारा सुन लेना ठीक है, बिकॉज फॉर द नेक्स्ट क्लास वी हैव टू मूव अहेड आल्सो। सॉरी ओके वी आर हैविंग अ पैसेज। Please read this passage and now we are going to solve the answers of this passage.
आई एम गिविंग यू 5 मिनट्स टू रीड द पैसेज. Where it is written, frustrated. It is frustrated. मतलब जब हमें किसी चीज से खिज मची होती है, we are unhappy. That is frustrated. अम्मा इस वाले में तो मैं भी आई हूँ, देखो. अम्मा reply तो करो. विग्रसली होता है गुस्से से. लेजर मीन्स होता है वेला. विग्रस होता है बहुत जाता होता है गुस्से से, जा होता है फुल ऑफ एनर्जी, जा होता है वेरी स्ट्रॉन्ग. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द सिचुएशन. नाउ okay, let me make you understand this paragraph first. Deliberate होता है बहुत ध्यान से. Okay, the first step is for us to realize that a city need to be a frustrator of life. जो city है उसमें क्या है, life बहुत fast है, तो उसके कारण एक खिज सी, एक भाग दौड़ सी मची रहती है. तो ये हमें understand करना पड़ेगा. It can be among other things a mechanism for enhancing life. एक ऐसा मतलब फोर्स जिससे क्या है लाइफ जो है वो इम्प्रूव होती है, इनहेंस होती है. फॉर प्रोड्यूसिंग पॉसिबिलिटीज ऑफ लिविंग, जो कि हमें बताती है पॉसिबिलिटीज, है ना, मतलब कि कैसे कैसे हम क्या क्या करके जी सकते हैं. नो डाउट इन विलेजेस द लाइफ इज वेरी सिंपल, बट इन कंपेरिजन टू दैट इन सिटीज द लाइफ इज बीइंग मेंशनड ओवर हियर. Please don't write the answers. I am just going with the meaning. Please understand it. Then we are coming to the questions too. Okay. But for that to happen, deliberate and drastic planning is needed. But for that to happen, कहते इसके लिए अगर आपने possibilities ढूंढनी है, deliberate and drastic planning is needed. Drastic का क्या मतलब होता है? बुरी से बुरी भी. अगर मैंने बिजनेस में इन्वेस्ट कर दिया कुछ पैसा, मैं सोच के चलूं कि ये नहीं वापस आना, मैं करूंगी, अगर वापस आ गया तो मेरा लक है, है ना. डेलिब्रेट मतलब करना है, बहुत ध्यान से करना है, बट फिर भी सबसे माड़ा एंड मतलब माड़ा जो होता है उसके उसके तक सोच के चलना. टाउन्स एज मच एज एनिमल्स मस्ट हैव देयर सिस्टम ऑफ ऑर्गन्स. दोज फॉर ट्रांसपोर्ट एंड सर्कुलेशन आर एन ऑब्वियस एग्जाम्पल. कहते टाउन्स के पास मतलब इतने सिस्टम्स होते हैं ऑर्गन के, मतलब सिस्टम होता है वहां पे, जैसे ट्रांसपोर्टेशन के लिए होते हैं या सर्कुलेशन के लिए होते हैं, ठीक है. इस तरह व्हाट वी नीड नाउ आर ऑर्गन सिस्टम्स फॉर रिक्रिएशन. अब हमें क्या चाहिए होता है, ऑर्गन सिस्टम किसी भी बिजनेस को करने के लिए. रिक्रिएशन मतलब दोबारा से अगर कोई सिस्टम क्रिएट करना है तो हमें एक सिस्टम चाहिए होता है, टाइम चाहिए होता है, लेजर चाहिए होता है, कल्चर चाहिए होता है, कम्युनिटी एक्सप्रेशन कि अगर हम ये काम करेंगे कम्युनिटी इस चीज को किस तरह देखने वाली है. दिस मीन्स अबंडेंस ऑफ ओपन स्पेस, इजी एक्सेस टू अनस्पॉइल्ड नेचर, beauty in the parks and in the fine buildings, gymnasia and swimming baths and recreation grounds in plenty,
सेंट्रल स्पेसेस फॉर सेलिब्रेशन एंड डेमोन्स्ट्रेशन, हॉल्स फॉर सिटीजन मीटिंग्स, कॉन्सर्ट हॉल्स एंड थिएटर्स एंड सिनेमास, दे बिलोंग टू द सिटी. तो वो सारी चीजें जो है वो होनी चाहिए. एंड द बिल्डिंग्स मस्ट नॉट बी बिल्ट एनी हाउ और डम्प्ड डाउन एनीवेयर. मतलब ये सारी चीजें एक प्लानिंग से होती हैं. इसका मतलब ये नहीं आज बना दो कल डंप कर दो, ऐसा कुछ नहीं होता. तो वो सिटी में क्या होता है, हर चीज का एक सेंट्रलाइज्ड वे होता है और उसको प्रॉपरली प्लान आउट किया जाता है. एंड द बिल्डिंग मस्ट नॉट बी बिल्ट एनी हाउ और डम्प्ड एनीवेयर. Both they and their groupings should mean something. Both they and their grouping, मतलब जो उन्होंने किया है इन सब का क्या है, मतलब इनका कुछ ना कुछ मीनिंग होता है. Should, okay, should mean something important to the people of the place. Okay, cities can be made to provide full facilities for life only if अब बताओ फर्स्ट का आंसर. फर्स्ट का डी सही है जी. अ सूटेबल टाइटल फॉर दिस पैसेज. विग्रसली मीन्स फुल ऑफ एनर्जी. The need of a planned cities. Yes. Next, third question करते हैं. Yes, third ka B, you all people are correct, that's very nice. Which one of the following has an opposite meaning to the word frustrator in the passage? Fourth one. Nice, very nice students. You are too intelligent. Applauder nahi aayega. Executor aayega. इसका मतलब होता है प्लॉडर मींस दोज हु प्रोवाइड, यू कैन से अप्रूवल.
फिफ्थ हम करते हैं, फोर्थ कराया अभी. The building must not be built anyhow or dumped down anywhere. The statement implies that building should be built with suitable material, should be constructed according to some suitable design, not indiscriminately, should be scattered to provide for more of the open space, should be built to enable citizen to enjoy nature. और बी शुड बी कंस्ट्रक्टेड अकॉर्डिंग टू सम सूटेबल डिजाइन. मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर बी आना चाहिए. Yes, approver and applauder means the same. Fifth ka answer hai B. The word drastic in the passage means powerful. The author talks about unspoiled nature. In what way the nature remain unspoiled? Sixth ka B hai, B. The author talks about the unspoiled nature. In what way can nature remain unspoiled? By building cities with the system of organs like those of animals. Yes, seventh ka B. और एट्थ का सिक्स्थ का बी, सेवेंथ का बी, एट्थ का ए, डी शिवम फोर्थ का डी, फोर्थ का डी, फिफ्थ का बी. Okay, is it clear what we did yesterday? We did sequence of the sentences and the paragraph. Is it clear to all of you? So what type of questions are kal aapka jo English ka test hua, akela English ka hi test tha jo sare subjects ka test tha? कब हुआ था इंग्लिश का टेस्ट, एट व्हाट टाइम? कल रात को 9 बजे. किसने लिया था? ओके, जिनका दिसंबर में एग्जाम है उनके लिए था. फाइन. एंड कितने क्वेश्चंस थे और कितने टाइम के लिए था टेस्ट? 100 क्वेश्चंस थे और कितने टाइम के लिए था? 2 आवर्स के लिए.
सो आपको रिजल्ट मिल गया चेक होके, बट टेस्ट है कैसा था, डिफिकल्ट था या इजी था? प्लीज आस्क रवि सर अबाउट दैट, ही इज हैविंग यू कैन से क्लियर डेट्स एंड एवरीथिंग। कोई बात नहीं, लेट यू गेट द टेस्ट एंड आफ्टर दैट अदरवाइज सर विल एक्सप्लेन यू, नहीं तो मैं कर दूंगी एक्सप्लेन, विल आस्क सर, कोऑर्डिनेट कर लेंगे एंड विल एक्सप्लेन दैट टेस्ट। रेस्ट व्हाट यू आर बीइंग टॉट इन द क्लासेस, आर यू पीपल अंडरस्टैंडिंग? Any doubt you are facing in the English class? Sure? That's very nice, students. And when you are going to have your next class? Okay. You are having 1 hour. Please, what you can do is you can relax for a bit and you can have your dinner and after that be ready for the next class. Thank you so much for your cooperation and please do some of these things also in the class and at your personal end also try to solve the comprehensions. Take care of yourself. God bless you. Good night, जी।